हम्म, मैं पानी भी नहीं पीऊँगी। हे एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल PMX ब्यूटी और मैं हूँ प्रिया। तो कैसे हो आप लोग? होप सभी लोग अच्छे हो और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो चलो हम आज एक चैलेंज लेने वाले हैं। बहुत दिनों से मुझे रिक्वेस्ट आ रही है, पर पता नहीं मैं इतना तीखा खा पाऊँगी कि नहीं। सो फाइनली मैंने सोच लिया, चलो वो वीडियो लेकर आती हूँ आप लोगों के लिए। और आप लोगों की सब रिक्वेस्ट मैं पूरी करती हूँ, बट थोड़ा टाइम लगती है मुझे, क्योंकि मेरा खुद का कंटेंट भी खुद सोचना पड़ता है। मतलब रिक्वेस्ट पूरी करती रहूँगी और मेरा भी मन कर सो फ्रेंड्स मेरा भी मन करता है खुद का कंटेंट सोच कर कुछ मैं बनाऊँ। सो इसलिए आप लोगों की रिक्वेस्ट थोड़ा सा लेट हो जाते हैं, बट मैं पूरी करने की बहुत कोशिश करती हूँ। सो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए वो चैलेंज, हिचकी चैलेंज, जो कि ऐसा होगा कुछ चैलेंज। सो आई होप कि आपको बहुत पसंद आने वाले हैं वीडियो। अगर वीडियो पसंद आते हैं, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि मैं बहुत मतलब दिल से वीडियो बनाती हूँ और आप लोगों की रिक्वेस्ट पूरी करने की बहुत कोशिश करती हूँ गाइस। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर मेरे चैनल पर कोई भी नए आए हो तो प्लीज़ अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल बटन को प्रेस कर लो, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलो विदाउट टाइम वेस्ट लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फाइनली आज मैं कुछ तीखा खाना बनाया, जो कि हिचकी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट एक चीज़ है। सो आज मैं बनाया, या मतलब जितना हो सके मैं तीखा देने का ट्राई किया। ये जो आप देख रहे हो ना, बहुत ही तीखी है गाइस, बहुत ही तीखी है। मतलब यहाँ पे मैंने इतना मिर्ची डाला ना, इतना मिर्ची पाउडर डाला, आपको क्या बताऊँ। और यहाँ पे मैं 3 ले लिया, आप देख सकते हो 3 क्या बोलते हैं, चिली ले लिया यहाँ पे। और मैं यहाँ पे 2 पराठा बनाया, जो कि बहुत ही तीखा है, बहुत ही तीखा है गाइस। आप मतलब क्या बताऊँ आप लोगों को, इतना तीखा मैं पहली बार शायद खाऊंगी। आप और नहीं तीखा खाऊंगी तो हिचकी नहीं आएगा। सो और यहाँ पे मैं 3 चिली लिया है, और यहाँ पे है जैकफ्रूट की सब्जी। सो इससे मैं करने वाली हूँ हिचकी चैलेंज। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो बहुत ही तीखा है गाइस। इसके लिए बहुत जल्दी खाना पड़ेगा तीखा जो है, नहीं तो हिचकी नहीं जाएगा। इतना झाल, सॉरी, इतना तीखा क्या बोल रही हूँ। देख सकते हो एक खत्म होगा। मैं और एक लिया। मैं जितना जल्दी हो सके मैं खाऊं, ताकि मेरे हिचकी बहुत ज़्यादा है। मैं पानी भी नहीं पीऊँगी।
सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, एंड चैनल पे नहीं आई हो तो प्लीज़ जाकर अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आई होप कि आपको अच्छा लगा वीडियो। सो चलो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं और एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए ऑल टाइम स्माइल करते रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल को। सो ओके गाइस, टेक केयर, बाय बाय। बहुत तीखा खा लिया गाइस, बहुत तीखा खा लिया।